मुझे देखकर तेरा हार्ट बीट फास्ट हो जाती है ना? हाँ, लेकिन सिर्फ इसलिए क्योंकि मुझे लगता है तू बाइक चलाता है विदाउट साइलेंसर की। लॉरी, तू इतनी क्यूट है ना कि तुझे देखकर आइसक्रीम पे जेलस हो जाती है। हाँ, वो तो मैं हूँ, लेकिन तू इतना ओवर स्मार्ट है कि तुझे देखकर कैलकुलेटर भी कंफ्यूज हो जाता है। लोग मुझे तो टाइगर बुलाते हैं, टाइगर। बाप रे, टाइगर, तू तो वो है जो बिना दूध के चाय नहीं पीता। मुझे देखकर तो लड़कियां फिदा हो जाती है। हाँ, और फिदा होने के बाद डॉक्टर के पास चली जाती है, क्योंकि सर दर्द जो रह जाती है